काफ़ी ठंड लग रहा है भाई आज। आज ओनली एग्जॉस्ट साउंड का हम लोग टेस्ट कर रहे हैं अभी। माइक में कैसे क्वालिटी आवाज़ आ रहा है, मतलब बोल क्या रहा हूँ मैं, वो काहे विंड नॉइस तो नहीं आता, लेकिन चेन का नॉइस ज़्यादा है। अभी वो डेड कैट लगा दे, देखते हैं अभी क्या आता है। पूरा फ्यूल अप करेंगे आज, हवा भी भरना पड़ेगा। पिछला वाला टायर का हवा बहुत ही कम हो गया। अरे भाई चाचा, ये क्या कर रहे हो? ये भाई यहाँ पे अगरतला में पता नहीं क्या चल रहा है आजकल, हर जगह खुदाई। ठंड पड़ रही है भाई, ठंड पड़ रही है धीरे धीरे। अरे अप्रिलिया स्कूटी वाइट वाला, जो नया ग्राफिक्स, बाइक जैसा ग्राफिक्स। माइक का मैग्नेट तो सही है भाई, चिंता नहीं है अभी माइक पर। ग्लोबल एक्सपो, क्या चल रहा है ग्लोबल एक्सपो में? फोर सेकेंड, बाप रे बाप। हाईवे नहीं जाऊंगा भाई, अभी ट्रैफिक होगा बहुत। एयरपोर्ट रोड चलते हैं। क्या चल रहा है भाई आजकल? प्रोग्राम वगैरह चल रहा है क्या इधर? गाड़ी वाड़ी क्या? अच्छा, गाड़ी ऑफ हो गया बीच रास्ते में। के इधर भी थोड़ा बहुत ट्रैफिक है।
बिना हेलमेट का लोग इतना स्पीड में कैसे चला लेता है? मेरे को तो पट्टी है, कान में जब हवा लगता है ना सर पे भाई। ये है नया रॉयल एनफील्ड का शोरूम, आना पड़ेगा यहाँ पे एक बार। शोरूम पे है लेकिन सर्विस सेंटर है कि नहीं वो नहीं पता। तो इधर भी ड्रामे का भाई, क्या करे, खींचने का जगह ही नहीं मिल रहा मुझे। सामने दीदी है भाई, ध्यान से जाना पड़ेगा। क्या बोला है? होला होला लेके होला। होला मीन्स हेलो इन पोर्टुगीज आई गेस, पोर्टुगीज या ब्राज़ीलियन कुछ भी। ओ भाई जल्दी चलो, दीदी साइड दो मुझे। गगरे गगरे मुरे इतने अरज मुरे। भाई मेरा अंदर ना उंगली मारने का वो कीड़ा है ना, जाग गया है, तो मार ही लेता हूँ।
ओ भाई अचानक से आ जाते हैं बीच से, डर लगता है मेरे को ये सब। जरा सोच के देखो, अगर वो टकरा गया ना मेरे से और मैं इतना स्पीड में, मेरा क्या होगा? सोच के डर लगता है भाई। हड्डी पसली टूट जाएगा भाई क्या अभी। बाप रे बाप, बेहोश हो जाऊंगा बेहोश, ऐसा टक्कर लगेगा ना। चलो इधर ही मार लेता हूँ एक व्हील ही, चलो बहुत हो गया। अरे यहाँ तो व्हील स्पिन हो गया रे। यहाँ पे भी व्हील स्पिन हो रहा है क्या रे? तो आज के लिए इतना ही है भाई लोग। मेरे को थोड़ा माइक भी टेस्ट करना था और आप लोगों को आवाज़ भी सुना दिया और थोड़ा सा मॉर्निंग राइड भी हो गया। तो सी यू, बाय, टेक केयर, सी यू इन द नेक्स्ट ब्लॉग।